पे धूप आता है। पापा मेरी भी फोटो खींचो। और आपकी? नहीं। ये मॉडल हमारे, ये देखो, ये लगाई दौड़। थैंक यू गाइस। देखो आपके ऑडियंस आपको सुन रहे हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? कुछ कहना चाहेंगे? मैं कहना चाहूंगी, मैं तो पहले कहूंगी कि हमारा डॉगी बहुत अच्छा हमारे साथ खेलता है। आपके डॉगी का नाम क्या है? हमारे डॉगी का नाम है सैम। अच्छा अच्छा आज मौसम बहुत अच्छा लगा। अच्छा, आपको मौसम अच्छा लग रहा है। और छवि को कैसा लग रहा है?